सूखा हुआ रेगिस्तान था जहां दूर दूर तक जीवन का नाम नहीं था। तभी कहीं से उड़ता हुआ कमल का एक बीज आकर रेत में गिर पड़ा। बीज अंकुरित तो हुआ, लेकिन पानी न मिलने से वह मुरझाने लगा। एक दिन वहां से उड़ती हुई एक चिड़िया ने उस सूखे पौधे को देखा। उसका दिल पसीज गया। वह चोंच में पानी भरकर लाई और पौधे पर डाल दिया। चिड़िया रोज ऐसा करने लगी। धीरे धीरे पौधा हरा हो गया और एक दिन उस पर सुंदर कमल खिल उठा। कमल को देखकर चिड़िया खुशी से झूम उठी। थोड़ी सी दया ने रेगिस्तान में भी जीवन जगा दिया।